अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज हमारे पास मोबाइल आया है, नोकिया का मोबाइल है 106। इसका प्रॉब्लम ये है कि चार्ज नहीं कर रहा। तो चलिए इसको चेक करते हैं, इसको क्या प्रॉब्लम है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर ले सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा देना, वीडियो को लाइक कर देना। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर देना यार, लाइक भी कर देना। इसका खोल के जैक रिपेयर करना है हमको। हो गया है। तो पुराना जैक पहले हम लोग उतार लेंगे। तो पहले बोर्ड को वॉश कर लेंगे, उसके बाद नया जैक सोल्ड करेंगे, फिर लगाएंगे। सोल्ड कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो नया जैक हमारे पास आ गया। अब न्यू जैक जो है उसको सोल्ड करेंगे पहले। अब नया जैक जो हम लगा लेंगे। नया जैक हमारा जो लग गया। अब इसके जो बैक साइड वाले पॉइंट्स हैं उनको शोल्ड करेंगे। पॉइंट शोल्ड कर लेंगे। तो हमारा जो पॉइंट्स में करंट आ रहा है, तो बैटरी लगा के चेक करते हैं अब कि जो हमारा जैक वाला प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ। तो आप लोग देख सकते हो हमारा मोबाइल जो चार्ज कर रहा है।
तो अब इसको चेक करेंगे। मोबाइल हमने फिट कर लिया। ये आप लोग देख सकते हो।